अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अब पानी का मसला हो चुका सॉल्व। ये आप वीडियो में देख रहे हैं, एक्सीवेटर लगा हुआ है। तो यहाँ पे इन्होंने ना गटर लाइन का जो निज़ाम है वो सीधा कर दिया है। अब यहाँ पे पानी की एक बूंद भी नहीं बचेगी। यहाँ पे ये एक्सीवेटर आ चुका है। अब इसने मिट्टी हटा दी है। गटर अब पक्का हो चुका है। अब सारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा इंशाअल्लाह। मरियम नवाज़ जिंदाबाद। 30 तारीख 7वां महीना 2026 ये जा रहा है एक्सीवेटर। ये इन्होंने मिट्टी अब हटा दी है ताकि पानी की जो है रवानगी बेहतर हो जाए। अभी ट्रालियाँ आएंगी डैम पर, तो उसके अंदर ये मिट्टी डाल देंगे। ट्रैफिक रवां दवां है। अब ट्रैफिक का भी मसला सॉल्व हो जाएगा इंशाअल्लाह। लोगों को जो मुश्किलात का सामना था वो अब ऐसा ख़त्म हो जाएगा।